Assalamualaikum. I'm Mukhtar Ahmed with the Virtual University course MGT501, that is Human Resource Management. And today we are here with our lecture number 12. Let's start our today's lecture. But before that, let's see what we have covered in our lecture number 11. That was the last lecture. And the main focus of that lecture was the legal aspect of human resource management. And we tried to cover, and it was convinced that managers, especially the human resource manager, they must understand the rules and regulations and laws are legal issues that affects their HR activities. Why it is important? It was important that since we are dealing with the people, so whatever action we'll do, it will be subject to challenge. Because we are dealing with the people, and if somebody will do some unethical issue, or some unfair decision, or illegal decision, people will challenge it. And you should be ready to defend it. And to explain why you have done such thing. Because we were discussing that, let's see, you have certain people, out of those certain people, you have to pick one for a particular job. And if they're all at the equal level, so there must be good reason why you are picking A, not the B. Similarly, other activities. So if you're not able to justify your action, then you had it. Uske alawa, humne aapki book se, कुछ एक्ट्स की रेफरेंस के तौर पे यहां डिस्कस किया, स्पेशली दो तीन मेन जो सिविल एक्ट्स थे, या इक्वल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी के बारे में था, अफर्मेटिव एक्शन के बारे में था, उन चीजों को डिस्कस किया. एंड आई होप कि आपने बाकी उसको डिटेल में पढ़ लिया होगा और उसको समझ भी लिया होगा. लेट्स मूव फॉरवर्ड एंड सी व्हाट वी आर सपोज्ड टू कवर टुडे. लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि हम ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग के बारे में इस लेक्चर नंबर 12 में डिस्कस करेंगे. सो अवर टुडेज टॉपिक्स आर दे आर गोइंग टू अराउंड ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. और तीन लफ्ज हैं ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. ह्यूमन को हमने बड़ी दफा पढ़ चुके हैं, रिसोर्सेज को पढ़ चुके हैं. सो विल फोकस ऑन प्लानिंग फॉर टुडे. सो फर्स्ट we'll see what is planning and why it is needed in our organization. Planning kya cheez hai? What is planning? Koi kaam karte hue bhi aap kehte hain maine isko is tarah plan kiya. Ye cheez kya hai? Aur kaise isko karte hain? The process of bookish definition aapko bataun. The process of setting goals and deciding how best to achieve them. So that is planning. So now you have a new term here, goals. Sometime we use the word mission, objectives. So in cheezon ko hum next lecture mein, lecture number 13, I hope I'll try to discuss with you. Today we'll focus only on the planning part. प्लानिंग जैसे मैंने आपसे कहा कि विथ सम ऑब्जेक्टिव सम गोल्स जहन में रखते हुए हाउ यू अचीव दैट इज द प्लानिंग. आपने कोई एडमिशन लिया किसी चीज के लिए, आप बैचलर कर रहे हैं, तो डेफिनेटली यू हैव द रोड मैप इन फ्रंट ऑफ यू. आपके माइंड में होगा कि किस तरह आपने इसको करना है, दैट इज योर प्लानिंग. So, and what is planning concerned with? Planning is basically concerned with two things. Number one, the end, where you want to reach. What is to be done is your end point. And the means,
किस तरह वहां पे पहुंचना है, हाउ इट इज टू बी डन इज द प्लानिंग. तो दो पार्ट हुए इसके, एक तो एंड पॉइंट क्या है, कहां पे आप पहुंचना चाहते हैं, और दूसरा पार्ट है किस तरीके से वहां पहुंचना चाहते हैं, दैट इज द प्लानिंग. इज प्लानिंग रियली नीडेड? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. व्हाई वी आर कंसर्न अबाउट प्लानिंग? एंड इफ यू नो दैट देयर इज नो चेंज, ऑफकोर्स यू डोंट नीड एनी प्लान. If organizations never face changes in the environment, there would have been no need for planning. उनको पता है कि बस फिक्स चीज रख के बैठ गए वही चलती रहेगी रूटीन वर्क. But in reality, it is not like that. Do you have any plan of your life? Let me tell you a story, a real story. एक प्रोफेसर थे हार्वर्ड के स्कूल के, बिजनेस स्कूल के. वो अपनी पहली क्लास लेने लगे. उन्होंने अपने स्टूडेंट से पूछा कि he was also teaching the planning or mission part, and then from mission he was discussing the planning and other things. And he asked his students, do you have any plan of your life? Like I asked you. तो कुछ ने कहा yes, we do have some plan. किसी ने कहा नहीं यार, अल्लाह मालिक के देखते हैं क्या होता. तो फाइनली ही डिड एन एक्सरसाइज. उसने सबसे कहा कि नेक्स्ट टाइम जब आप आओगे अपने 5 साल के नेक्स्ट 5 ईयर का प्लान लिख के लाना. सो फिर अगली क्लास में जब वो दोबारा आए सारे स्टूडेंट, ही आस्क्ड देम द सेम थिंग, डू यू हैव नाउ योर नेक्स्ट 5 ईयर प्लान विद यू. उन्होंने सबने कहा जी एज ए असाइनमेंट हम लेके आए हैं उसको. प्रोफेसर ने उनसे कहा कि नाउ डू दिस वे, कि अपने अपने प्लान को एक कॉपी अपने पास रखो और एक इसको फोल्ड करके इसके ऊपर अपना परमानेंट एड्रेस लिख के और एक लिफाफे के अंदर बंद करके मुझे दे दो. एंड दे डिड द सेम थिंग. क्लास खत्म होगी, वो लोग ग्रेजुएट होकर चले गए, नोबडी केयर. चंद सालों के बाद जब प्रोफेसर रिटायर होने के करीब आए तो उन्होंने कहा कि लेट्स सी. उन्होंने वो सारे लिफाफे दोबारा वापस निकाले और उन सबको खोल के उन्होंने एक उस पर एक स्टडी की और देखा कि लेट्स सी वेयर दोज पीपल आर नाउ. बहुत सारी उसमें फाइंडिंग्स थी, लेकिन एक बड़ी दिलचस्प सी उसकी फाइंडिंग ये थी कि वो लोग जिन्होंने कुछ ना कुछ अपनी लाइफ के नेक्स्ट 5 ईयर का प्लान में लिखा था, मोस्ट ऑफ देम वर एट द टॉप ऑफ देयर कैरियर. जिस जिस फील्ड में वो निकले थे वो टॉप पे पहुंचे हुए थे. नॉट नेसेसरली द सेम थिंग जिस तरह उन्होंने लिखा था कि हम 5 साल बाद यहां होंगे या इस फील्ड में होंगे, जरूरी नहीं कि वहीं पे थे. बिकॉज इन दिस ऑलवेज चेंज एज एनवायरमेंट से चेंज एज एनवायरमेंट चेंज. आपको कंटिजेंसी प्लान बनाने होते हैं कि अगर आपने सोचा कि एक खास जगह में मैंने पहुंचना है और इस तरीके पहुंचना है, तो जब आप अपना वो प्लान पे एक्ट करने शुरू करते हैं, इंप्लीमेंट करना शुरू करते हैं, तो यू माइट हैव ए बेटर ऑप्शन और फिर आप उसको चेंज करके दोबारा अपनी डायरेक्शन उधर कर लेते हैं. सो व्हाट काइंड ऑफ मैसेज डिड वी गेट फ्रॉम दिस स्टोरी? कि प्लानिंग जरूर करनी चाहिए, भले आपने उस जगह या उस तरीके पे उसको इंप्लीमेंट ना किया, बट स्टिल इट विल गिव यू ए काइंड ऑफ डायरेक्शन फॉर यू. तो उससे यह जाहिर होता है कि आप ऑर्गेनाइज हैं, आप एक खास स्ट्रेटजी के साथ अपने मिशन को, अपने गोल को अचीव करना चाहते हैं. सो प्लानिंग इज वेरी एसेंशियल फॉर इंडिविजुअल एंड ऑफकोर्स फॉर ऑर्गेनाइजेशन. एंड हेयर इन अवर सब्जेक्ट, बिकॉज वी आर डिस्कसिंग द ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सब्जेक्ट, सो प्लानिंग हेयर इज वन ऑफ द फंक्शनल एरिया इन ह्यूमन रिसोर्स एक्टिविटीज.
So then let's start with human resource planning. Basic planning को समझ आ गया क्या चीज है, तो अब देखते हैं कि human resource planning क्या चीज है. The process of anticipating an organization's future human resource needs and then developing action plan of fulfilling the identified needs. कहने का मकसद क्या हुआ कि आप एंटिसिपेट करते हो कि फ्यूचर में आपकी ऑर्गेनाइजेशन के ह्यूमन रिसोर्स रिलेटेड क्या क्या नीड्स होंगी एंड देन यू एक्ट अकॉर्डिंगली कि उनको किस तरह हमने पूरा करना है. इट इज द सब्जेक्ट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग जिसको कहते हैं. दैट इज व्हाट वी से यू प्लान फॉर द ह्यूमन रिसोर्सेज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. सो लेट्स मूव फॉरवर्ड एंड सी अनदर डेफिनेशन और अनदर वे ऑफ explaining what is human resource planning. So this is a systematic review of human resource requirement. What we have today and what we are anticipating for the future, that is the planning part of human resource. HRP kya hua? This is a systematic way of reviewing the human resource need of the organizations. Iska teen part hai. One, required number of employees for any organization. Number two, with the required with the certain skills, right? Koi bhi organization hai usko ek certain amount of a certain required number hote hai uske employees ki with certain skills or abilities and which are available when are required. So human resource planning is basically dealing about the inventory, I should say, of people, the skilled people, जो चाहिए उनको और right time पे उनको मिलने चाहिए, that is human resource planning. इसको we can say another way too, that human resource planning is getting the right people at the right place and at the right time. Very important, right? Say it again. The human resource planning is, yes, getting the right people. And what does right people mean here? जिनके अंदर वो capabilities हों जो आपको एक particular काम करने के लिए करवाने के लिए उसके अंदर जरूरत है. Getting the right people, not only people, the right people. At the right place. Let's see. If you need a doctor in Lahore, so if you have 10 doctors in Islamabad, doesn't make a difference. You need the right person at the right place and at the right time. Yes. So this is the basic essence of this human resource planning. Let's see next. What are the objectives of this planning of human resources? This will enable the organization to anticipate their future HR needs. ये आपकी organizations को पर आई यूज आप doesn't mean that you are doing everything. I'm just referring the organization where we are just imagining कि उसके अंदर ये सारी activities हो रही. तो human resource planning will enable any organization to anticipate their future human resource needs. Number one, and they also identify practices that will help them to meet those needs. कि किस तरह उनको फिर जब उनको मालूम हो गया कि इतने लोग सच एंड सच स्किल के साथ उनको चाहिए अगले साल में अगले महीने में, तो किस तरह उसको उन्हें लेना है, कहां से लेना है, एंड इफ दे रिक्वायर्ड मीनवाइल द ट्रेनिंग ऑफ दोज पीपल, दैट इज ऑल्सो ड्यू टू द प्लानिंग organization are doing before time. And then let's see what are the benefits. If you have done your human resource planning properly, what benefits you will be getting. It will help you in planning job assignments. For organization,
they always plan for the expansion, for the new technologies, for new diversification, they might start new businesses. तो उसके लिए मुख्तलिफ किस्म की jobs create होती हैं, मुख्तलिफ assignments बनती हैं organization के अंदर. तो अगर planning की हो properly, they know कि कहाँ से कौन से skill का person ये activity, ये assignment कर सकता है हमारे लिए, और उसको कैसे हमने लेना है. Let's see if it is a something different. So then they might be doing some training before time. So human resource planning will help organization to plan their job assignments. Similarly, this planning will also help organization to cope up with the fluctuating or fluctuations in the staffing process. Next, and based on this, you can also identify the recruiting needs of the organization. आपने जब plan किया, आपको मालूम है कि yes, next quarter के अंदर हमें 200 और employee चाहिए, जिनके अंदर ये skill होने चाहिए, हमें 10 लोग ऐसे चाहिए, जिनके अंदर ये capabilities होनी चाहिए, हमें 5 ऐसे एडमिनिस्ट्रेटर चाहिए जिन्होंने ये काम परफॉर्म करना है. तो देन यू कैन इनिशिएट, यू कैन स्टार्ट द रिक्रूटिंग प्रोसेस. ऑफ कोर्स द सिलेक्शन और हायरिंग अ पीपल इज नॉट दैट सिंपल जॉब, इट इज अ लेंथी प्रोसेस. आपको एक खास लंबे प्रोसेस के साथ गुजर के फिर प्रॉपर लोगों को पिक करना होता है. तो प्लानिंग की हो तो दैट विल बिकम ईजी एंड नेचुरल फ्लो के साथ वो चलता रहेगा. Similarly, this planning can also help you to provide other human resource related informations. उस planning के हिसाब बेस पे आपको पता होगा कि कब मैंने लोगों को दूसरी जगह shift करना है और कब मैंने outsourcing करनी है, कब मैंने temporary जो workers हैं आप वो भी तो outsourcing कर सकते हैं, employee ले सकते हैं बाहर से. And all this planning will naturally give you a nice roadmap so that you should not waste your resources on either other sides jinka aapko koi fayda nahi hota. So planning basically aapke liye ek road map design karta hai ki yes, in raston pe chalke in tarikon ke sath main apne goal ko achieve kar lunga, main apne mission ko achieve kar lunga, ya organization ke jo objective hai wo achieve kiye ja sakte hain. Aur specifically here we are talking about human resource planning. So let's move forward and see that planning basically start with the forecasting. Ya basic planning ka jo component hai wo forecasting bhi hai. Forecast kya hota hai? Jaisa aapne suna hoga TV pe ki aaj mehkma mausmiyat ki forecast hai ki kal barish hogi yahan pe. You anticipate something, that is forecasting, right? So let's see कि फोरकास्टिंग क्यों करते हैं और कैसे करते हैं. उससे थोड़ा सा पहले आपको बताते चलें कि देखें अन रियलिटी क्या होता है. जैसे इस डायग्राम में आप देखते हो कि ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग में दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट नजर आ रही हैं आपको. वन इज द डिमांड ऑफ व्हाट द लेबर आर द एम्प्लॉइज एंड सेकेंड थिंग इज सप्लाई द अवेलेबिलिटी. सो इट इज अ डिमांड सप्लाई रिलेशनशिप बेसिकली. कितने लोग आपको चाहिए, आपके पास आज कितने लोग हैं, कितने लोग आपको चाहिए नियर फ्यूचर और आगे फ्यूचर में, एंड व्हाट एक्चुअल मार्केट पोजीशन इज एज फार एज द सप्लाई ऑफ दोज स्किल पीपल आर इन्वॉल्व. आज इस वक्त मार्केट में क्या पोजीशन है, नियर फ्यूचर में क्या एंटिसिपेट कर रहे हैं और आगे क्या पोजीशन होगी, उनके दरमियान जो गैप है दैट इज योर नीड. यू हैव टू क्रिएट ए सिचुएशन वेयर योर नीड इज or your demand is matching the supply, available supply. Otherwise, what is going to happen? Agar to kam hai, to definitely aapke liye problem hai. Agar zyada hai, to again, there will be a lot of pressure on the society. Plus, aap se usme ek fayda bhi aapko, apni marzi ke achhe log mil jayenge. So, we are talking about forecasting.
डिमांड फोरकास्टिंग कैसे की जाती है, आप कैसे एंटिसिपेट करते हैं कि आपके इस टर्म के, इस सेमेस्टर के रिजल्ट अच्छे होंगे, किसी बेस होगी ना। एक बेसिस तो यह है कि आपके, आप हार्डवर्क कर रहे हैं, आपने मैनेज शुरू कर दिए, अब रेगुलर अपने क्लासें अटेंड कर रहे हैं, लेक्चर अटेंड कर रहे हैं और फिर पढ़ भी रहे हैं। एक और तरीका है कि आपका प्रीवियस रिजल्ट भी अच्छा था, तो इस बेस पे भी आप एंटिसिपेट करते हो कि अगला उससे एटलीस्ट उतना होगा या उससे अच्छा होगा अगर आप उसी लेवल पे मेहनत करते रहें। सेम वे इन ऑर्गेनाइजेशन दे यूज डिफरेंट टेक्निक्स टू फोरकास्ट द लेबर, दैट इज टू मेथड्स। नंबर वन, स्टैटिस्टिकल अप्रोच, कैलकुलेशन के हिसाब से, कुछ नंबर फिगर के साथ वो फोरकास्ट करते हैं कि यस हमें आगे इतनी लेबर चाहिए इस सीजन में, अगले सीजन में, उससे अगले सीजन में। एंड अनदर थिंग इज द गट्स फीलिंग, जजमेंट बाय द मैनेजमेंट, वो लोग जो एक्सपीरियंस है उनकी जजमेंट पे भी आप अंदाजा लगाते हैं कि आगे क्या आपको जरूरत पड़ सकती है। लेट्स गो वन बाय वन एंड सी मोर इंफॉर्मेशन और मोर डिटेल कि हाउ दे डू दैट। सो नंबर वन इज स्टेटिस्टिकल अप्रोच। तो स्टेटिस्टिकल अप्रोच के अंदर भी अगेन देर आर अदर टू, बट मेनली विच इन योर बुक यू हैव, देर आर थ्री अप्रोचेस और थ्री टेक्निक्स। वन इज द ट्रेंड एनालिसिस, सेकेंड इज द रेशियो एनालिसिस, थर्ड इज द रेग्रेशन एनालिसिस। लेट्स गो अगेन वन बाई वन। फर्स्ट, ट्रेंड एनालिसिस। अब ट्रेंड एनालिसिस से क्या होता है, आप देखते हैं आजकल इस चीज का ट्रेंड चल रहा है, व्हाट डज इट मीन कि नियर फ्यूचर में पिछले दिनों से आज तक लोग ये चीज को कर रहे हैं, दैट इज ट्रेंड। उसी फिलॉसफी, उसी बेसिक थीम पे वी डू द ट्रेंड एनालिसिस। मैंने एक ग्राफ रफ जैसे हाइपोथेटिक डेटा के साथ आपके लिए यहां पे शो किया आपको, जस्ट टू एक्सप्लेन व्हाट डज दिस ट्रेंड एनालिसिस मीन। आप के घर से लेते हैं एग्जांपल, लेट्स सी, लास्ट मंथ आपके घर के लिए 5 किलो आपने चीनी यूज की नॉर्मल रूटीन में, उससे पिछले महीने भी तकरीबन 4.5 किलो यूज हुई थी, उससे बैग पिछले महीने देखें तो तकरीबन 4 किलो हुई थी। तो लॉजिकली नेक्स्ट मंथ के लिए आप क्या फोरकास्ट करते हैं कि आपके घर कितनी शुगर यूज होगी, कितनी चीनी यूज करेंगे? तो एटलीस्ट 5 तो होगी ना, लेकिन पिछला जो ट्रेंड नजर आ रहा है वो है कि हर मंथ के बाद थोड़ा सा बढ़ रहा है उसमें, तो आप थोड़ा सा ज्यादा की ट्राई करेंगे। सिमिलरली हियर लेट सी, आई हैव प्लॉटेड टू पैरामीटर्स देयर, टू थिंग्स देयर, वन इज द एम्प्लॉइज एंड देन द सेल। और पिछले चंद सालों का डाटा हाइपोथेटिकल प्लॉट किया है ग्राफ की शक्ल में, और देखें नजर ऐसा आ रहा है कि हर साल वो बढ़ता जा रहा है, आपकी सेल भी बढ़ती जा रही है और उसके साथ साथ आपकी नंबर ऑफ एम्प्लॉयज भी बढ़ते जा रहे हैं। इसी एग्जांपल को ले लीजिए जो ग्राफ में आपको बताया गया है कि देखें ये 2000 से लेकर 2003 तक हर साल आपकी एम्प्लॉयज की ऑफकोर्स सेल भी बढ़ती जा रही है और नंबर ऑफ एम्प्लॉयज भी आपके उसी हिसाब से बढ़ते जा रहे हैं। 2000 से 2001 में यू नीड एक्स्ट्रा 25 एम्प्लॉयज, इसी तरह हर साल में तकरीबन 25 लोग आपके ज्यादा होते जा रहे हैं। तो लॉजिकली नाउ इफ यू आर प्लानिंग फॉर द नेक्स्ट ईयर, योर एंटिसिपेशन शुड बी कि एटलीस्ट आपको 225 एम्प्लॉयज चाहिए होंगे अगले साल। दैट इज द ट्रेंड एनालिसिस के पीछे ट्रेंड कैसा आ रहा है, तो दैट कैन ऑल्सो हेल्प यू टू गेट सम आइडिया दैट हाउ यू शुड प्लान। दिस इज वन थिंग आई वॉज टॉकिंग। सिमिलरली यू कैन प्लान फॉर अदर आस्पेक्ट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के ट्रेनिंग कितने लोगों को आपने दी थी पिछले साल, उससे पिछले साल, आगे कितनी जरूरत पड़ेगी, कितनी आपने आउटसोर्सिंग की थी, एंड सो ऑन। नेक्स्ट था रेशियो एनालिसिस, इसकी भी एक एग्जांपल के साथ समझने की कोशिश करते हैं। लेट्स टेक द एग्जांपल ऑफ एनी हॉस्पिटल, इफ दे हैव 100 पेशेंट्स दे नीड एटलीस्ट 25 नर्सेज टू हेल्प देम, इनकी पेशेंट नर्स रेशियो क्या हुई, 4:1। लेट्स सी हाउ गुड मैथ यू हैव, कितना अच्छा मैथ है आपका। कैलकुलेट दैट इफ देर आर 300 पेशेंट्स
how many nurses they should they have at the hospital. सिंपल सी कैलकुलेशन है, करके देखिए फिर पूछता हूं आपसे किसी वगैरह. Then another statistical tool people can use to forecast the future demand for the planning is regression analysis. What is regression analysis? I don't want to go in detail because then you might be confused कि बहुत सारी चीजों को mix कर रहे हैं. एक इस ग्राफ से शायद आपको कुछ अंदाजा हो, वही चीज है employees और customers की आपस में. When two factors or any factor डिपेंडिंग ऑन ईच अदर उनकी जो आपस में रिलेशनशिप देखते हैं उसको रिग्रेशन एनालिसिस कहते हैं. यहां पे इन दो डेटा को हमने ग्राफ बनाया, तो उस ग्राफ के जरिए भी हम एक सिंपल तरीके से लाइन लगा के देख सकते हैं कि अगर इतने हमारे कस्टमर हो तो कितने एम्प्लॉय चाहिए उनको, उनकी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए. सो दैट इज ऑल्सो वन वे ऑफ कैलकुलेटिंग योर फ्यूचर डिमांड आर एंटिसिपेटिंग. एंड नेक्स्ट वॉज the judgment method, the gut feeling. वो लोग जो कई अर्से से कई सालों से एक खास बिजनेस के अंदर है, एक खास काम कर रहे हैं, या फॉर दैट पर्पज इन अवर ओन सब्जेक्ट, इफ ए पर्सन इज वर्किंग इन ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट सिंस लॉन्ग और कपल ऑफ ईयर से काम कर रहे हैं, ऑफकोर्स ही माइट हैव सम आइडिया, उनके गट्स फीलिंग होंगे, उनको अंदाजा होता है. अगेन मुख्तलिफ इंडिकेटर्स होते हैं इन्वायरमेंट के अंदर जो उनको अंदाजा देते हैं कि हाउ they should be, how much they should be anticipating for the future. तो ये सारा हम forecasting को समझने के लिए मैंने आपको कुछ तरीके कुछ methods discuss किए आपके साथ. I hope things are clear. So forecasting involves two activities related to HRM. What are those two activities? Number one, it helps करंट जो आपकी ह्यूमन रिसोर्स प्रोग्राम है और पर्सनल स्टाफिंग लेवल है उसको मॉनिटर करने में आपको हेल्प देती है. लाइक वी हैव जस्ट सीन द रेशियो एनालिसिस दैट इन ए हॉस्पिटल द पेशेंट वर्सेस नर्सेस दे हैव 4:1 रेशियो, कि चार पेशेंट के लिए एक नर्स काफी होती. तो पिछले 2-3 साल से यही रेशियो आ रही थी, अचानक लास्ट इस ईयर में आपने देखा आपने जब उसकी फोरकास्टिंग के लिए आपने डेटा से लिया या फोरकास्टिंग की तो उसमें आपने देखा कि इस साल सडनली इट इज 5:1 और 6:1. सो व्हाट वेंट रॉन्ग? दैट द फोरकास्टिंग टेक्निक कैन आल्सो हेल्प यू टू मॉनिटर इवन योर प्रेजेंट एचआर स्टाफिंग एक्टिविटीज. लेट्स सी द सेकंड पॉइंट. दिस विल आल्सो हेल्प यू टू इन्वेस्टिगेटिंग द फ्यूचर एचआर नीड्स एंड कंसर्न. ऑफकोर्स अभी जो हमने देखा कि मुख्तलिफ तरीके यूज करके यू कैन फोरकास्ट एंड दैट फोरकास्टिंग विल हेल्प यू टू प्लान फॉर द फ्यूचर. और इसके बेस पे जो प्लानिंग होती है दैट विल हेल्प यू टू स्ट्रेटजिकली मेक ऑल नेसेसरी एडजस्टमेंट सो दैट यू शुड रीच योर गोल. ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में एक टर्म यूज होती है ह्यूमन रिसोर्स आदत, स्पेशली जब हम ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग की बात करते हैं. टू थिंग्स, जैसे मैंने एक पीछे भी एक ग्राफ में आपको बताया डिमांड एंड सप्लाई ऑफ लेबर, इन दोनों को देखते हैं कि क्या पोजीशन है. फोरकास्टिंग लेबर सप्लाई एंड फोरकास्टिंग लेबर डिमांड. और जैसे मैंने आपसे कहा था कि इनके दरमियान जो गैप है दैट इज योर कंसर्न. ईच ऑर्गेनाइजेशन विल ट्राई दैट इट शुड बी इक्वल, एटलीस्ट इक्वल, कि आपकी जितनी डिमांड है उतनी सप्लाई आपको मार्केट में मिले. अगर सप्लाई ज्यादा है आपके पास ज्यादा लोग आ गए हैं जितनी डिमांड है आपकी फ्यूचर में, या आपके पास ज्यादा लोग काम कर रहे हैं देन विच यू आर एंटिसिपेटिंग फॉर द फ्यूचर, सो लॉजिकली यू विल गो फॉर द ले ऑफ, रिटायरमेंट, ट्रांसफर, डिमोशन और एनी अदर एक्टिविटी, ताकि आप उसको बैलेंस कर सकें. इफ इट इज अनदर वे अराउंड, कि जहां पे डिमांड ज्यादा है और सप्लाई नहीं है आपके पास कम लोग हैं इस वक्त आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, सो व्हाट यू विल गो फॉर रिक्रूटमेंट. नई पोजीशनें अनाउंस करेंगे, एक्टिविटी स्टार्ट करेंगे कि लोग ज्यादा आपके पास अब आए, फिर उनकी ट्रेनिंग करेंगे, एंड देन यू आल्सो डेवलप द कैरियर डेवलपमेंट पाथ
सो दैट पीपल शुड स्लोली मूव अप, क्योंकि यंग इनिशियल पोजिशन के लिए लेना आसान होता है, जैसे जैसे सीनियर पोजिशन आती है वहाँ के लिए आपको मुश्किल से लोग मिलते हैं, क्योंकि ट्रेनिंग और डेवलपमेंट करने में काफ़ी टाइम लगता है आपको. सो दैट इज हाउ यू डू दी ह्यूमन रिसोर्स ऑडिट, द गोल्स ऑफ ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. अगेन लेट्स सी देम. द गोल ऑफ फोरकास्टिंग एंड प्लानिंग, ऑफकोर्स अल्टीमेटली वी आर डूइंग द फोरकास्टिंग फॉर प्लानिंग, इज टू कीप ए स्टेबल वर्क फोर्स दैट मीट्स द नीड ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन टूडे एंड टूमोरो. किसी भी पोजिशन, किसी भी सिचुएशन के अंदर, किसी भी टाइम फ्रेम के अंदर आपकी जो एक्टिविटी सारी इस तरह आप करते हैं ताकि आपके ह्यूमन रिसोर्स इतने आपके पास स्टेबल नंबर में होने चाहिए ताकि आपकी जितनी एक्टिविटीज हैं वो प्रॉपर तरीके पे होती रहे. व्हाट आर द स्टेप्स फॉर द ह्यूमन रिसोर्स प्रोसेस? ये स्टार्ट होते हैं नंबर वन एक्टिविटी से, एक इनिशिएटिव से, एक वहां से जहां से आपको इसके लिए प्लानिंग करनी है. यू हैव टू डिटरमिन द इम्पैक्ट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव्स ऑन द स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन यूनिट. आपने एक ऑर्गेनाइजेशन, ऑफकोर्स बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होती है, उसके अंदर मुख्तलिफ यूनिट्स हैं. लेट्स सी, आपने देखना है कि आपका फाइनेंस डिपार्टमेंट, ये फॉर दैट पर्पज यू हैव प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, ये मार्केटिंग डिपार्टमेंट. ओवरऑल आपका ऑब्जेक्टिव क्या ऑर्गेनाइजेशन का कि मैंने इस दफा नेक्स्ट ईयर अपनी सेल को बढ़ाना है, या मैंने जो पीछे मैंने देखा कि मेरे फाइनेंशियल जो एक्टिविटीज थी उसमें थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम आ रहा है, चीजें स्ट्रीमलाइन नहीं है, स्ट्रीम आई नीड मोर पीपल टू वर्क देयर. तो आप उस ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव को सामने रखते हुए उसकी इंप्लीमेंटेशन एक पर्टिकुलर सेक्शन में आप देखते हो, पर्टिकुलर जो ऑर्गेनाइजेशन के सेटअप का यूनिट है उसके अंदर आपने देखा, तो यू फिगर आउट कि मुझे सर्टन अब चेंजेस करनी है यहाँ पे. इधर वे यू कैन गो फॉर मोर हायर, यू कैन इवन ले ऑफ इफ यू हैव एक्स्ट्रा वर्कर देयर. उसके बाद क्या करना है, देन यू विल सी द डिमांड ऑफ ह्यूमन रिसोर्स, दैट इज डिफाइनिंग द स्किल एंड रिक्वायर्ड टू मीट द ऑब्जेक्टिव, दोस पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव. जैसे मैंने आपसे कहा कि आपने देखा कि इस प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में ये ज्यादा लोगों की जरूरत आएगी, तो आपने एक डिमांड आइडेंटिफाई कर ली उस बेस पे, दैट इज द नेक्स्ट स्टेप. बेसिक पहला था वो जो मेन ब्रॉडर ऑब्जेक्टिव था उसको इंप्लीमेंट किया एक खास यूनिट पे, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, मार्केटिंग डिपार्टमेंट, फाइनेंस एंड सो ऑन. फिर उसकी बेस पे देखा कि वो एक्टिविटी, वो ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए कितने लोगों की जरूरत है, दैट इज द डिमांड ऑफ ह्यूमन रिसोर्स. नेक्स्ट स्टेप इज फिर आपने देखना है कि इस सारी डिमांड में अभी कितने लोग हैं हमारे पास और कितने और चाहिए, दैट इज योर नेट रिक्वायरमेंट. और जब ये मालूम हो जाए देन यू डिवेलप एन एक्शन प्लान टू मीट द एंटिसिपेटेड ह्यूमन रिसोर्स नीड. वो कैसे है, जैसे मैंने आपसे कहा यू कैन स्टार्ट विद रिक्रूटिंग. बेशक अगले सीजन में आपको लोग चाहिए लेकिन अभी से प्लान करेंगे ना, यू हैव टू गिव एडवर्टाइजमेंट और सर्टन अदर एक्टिविटीज, लोगों को बताना पड़ेगा कि हमें ये लोग चाहिए इस तरह के. फिर उनकी वो जितना भी आगे स्क्रीनिंग, सिलेक्शन, इंटरव्यू करने, वो सारा प्रोसेस आता है. तो चार स्टेप्स हुए प्लानिंग के. नंबर वन कि क्या एक्टिविटीज आपने करानी है बेस्ड ऑन द ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव, और ये किसी एक यूनिट के लिए भी हो सकते हैं, और बेस्ड ऑन दैट all those activities of that particular unit, you will see the total demand of the human resource, and then you will anticipate the gap. Is waqt kitne aapke paas log aur future mein kitne chahiye honge wo dekhte hue net requirement jise kehte hain human resource ki, then you will proceed for the action plan. For action plan mein of course if you need more people, you will initiate your hiring process, your staffing process jisko kehte hain, and that is how you go with the help of human resource planning. Let's move forward. This human resource planning has become even more important in this era, even particularly in this era,
Why it has become more important? Because planning has been always very important. But this is even more important in this era due to certain reasons. And those reasons, obvious reasons, we have discussed them so many times. Globalization of business. People are moving very fast. Now people have more options. New technologies, yes. The changing skill level in the workforce. Now people are more, we are getting less and less technical skilled people. People are going more toward service orientation things. वो जो blue collar job के लिए लोग कम मिलते हैं अब आपको. Even skilled personnel आपको कम मयसर है. Because it is demand and supply relationship. डिमांड शायद ज्यादा बन गई कि चीजों की और लोग कम अवेलेबल. देन द चेंजिंग डेमोग्राफिक्स ऑफ द वर्क फोर्स. एंड वट इज द डेमोग्राफिक? वेन यू आर लुकिंग एट द वर्क फोर्स बेस्ड ऑन डेमोग्राफिक कैरेक्टरिस्टिक लाइक एज, जेंडर, रिलीजन, एजुकेशन एंड सो ऑन, वो भी चेंज हो रही है. उसकी वजह से भी आपको अपने आप को प्लान करना है प्रॉपरली. इसलिए पहले आप लोग देखते थे कि आपने किसी ने जॉब शुरू की तो देन ही आर शी वॉज जस्ट डूइंग द जॉब. नाउ एवरी पर्सन हु स्टार्ट हिज कैरियर दी ऑलवेज गो फॉर दी मोर एंड मोर एजुकेशन एंड लर्निंग सो दैट दे शुड बी एट ए बेटर पोजिशन. इससे भी एक फर्क पड़ा ना. एंड सिमिलरली वी कैन गिव सो मेनी अदर एग्जाम्पल्स. मर्जर एंड एक्विजिशन. एक बिजनेस के अंदर एक बड़ा नया आपने देखा होगा, जो बड़ी बड़ी कंपनीज मर्ज हो रही हैं आपस में, खुद एक्वायर कर रहे हैं दूसरी कंपनियों को लोग. इसका क्या फायदा है? वही कंपेटिटिव एज क्रिएट करने के लिए. हाउ दे डू दैट बाय मर्जर्स? क्योंकि ये सब्जेक्ट हमारा इस लेवल पे नहीं है, लेकिन थोड़ा सा आपको आइडिया दे दें ताकि आपकी जहन में कोई कंफ्यूजन ना रहे कि मर्जर वगैरह क्या होता है और क्यों करते हैं. When big organization or even small organization they combine together their resources, of course ये हो सकता है कि किसी एक के पास उनका एक खास एज था कि उनकी मार्केटिंग टीम बड़ी अच्छी थी और दूसरे की प्रोडक्शन अच्छा था डिपार्टमेंट. अब दोनों जब मिल गए तो दोनों की वो स्ट्रेंथ मिलकर उन्होंने एक कंपेटिटिव एडवांटेज दे दिया उनको ऑर्गेनाइजेशन के अंदर. उससे भी जब मर्जर होती हैं तो कई दफ़ा काफ़ी लोग वहाँ से, क्योंकि उसके कुछ जो कल्चरल इफेक्ट होते हैं उसकी वजह से कई लोग शायद छोड़ भी देते हैं ऑर्गेनाइजेशन को. कई लोग हो सकता है उसकी तरफ रागब भी हो जाते हैं कि नाउ दे आर ए बिग जॉइंट सो लेट्स ज्वाइन ए बिग जॉइंट कंपनी. तो फॉर दैट पर्पस यू आल्सो नीड टू हैव प्रॉपर ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. तो जैसे मैंने कहा कि इस दौर में इवन इट हैज बिकम मोर इंपॉर्टेंट टू प्रॉपरली प्लान योर ह्यूमन रिसोर्स and do proper forecasting so that you should retain your competitive advantage in the business. There are certain requirements for effective human resource planning in any organization. And what are those requirements? Number one, HR personnel understand the HR planning process. So whoever is involved in the planning process must be very clear about this concept. He or she should be knowing why we are doing this, what techniques we should be using, and how we should be doing that. And then relating all those information with the ground reality of the organization. And then guiding the management for decisions. But for that purpose, top commitment is very essential. शायद मैंने पहले भी किसी लेक्चर में आपसे ये बात की थी कि top commitment is very essential for any kind of thing, any activity you want to do, for any change for that purpose. जब तक आपकी top management आपके इस process में interest नहीं लेती, इन्वॉल्व नहीं होती, तो फिर उसका कोई फायदा नहीं. देन इट विल बी ऑल पेपर वर्क जस्ट फॉर द सेक ऑफ इंफॉर्मेशन. यू कैन जस्ट हैव द रिकॉर्ड क्लियर, अदरवाइज
no use. So involvement or commitment of top management is very essential if you really want to get benefit of this planning process. Next. The communication between the HR staff and the line people who matter, people who make the decisions, जैसे मैंने आपसे कहा कि top management जरूरी है कि involvement, वो communication proper होनी चाहिए, healthy होनी चाहिए, ताकि उस process का, उस activity का फायदा long term पे organization को पहुंचे. And whatever you are planning, it should be integrated with the strategic plan of the organization, overall organization. एक नई term आपने strategic plan सुना. Again, as I said, inshallah, in next lecture, lecture number 13, I'll be discussing this strategic human resource planning and strategic management part. So we'll discuss in detail that part there. But still, just to clear it here, that whatever plan you are doing or planning with reference to human resources, it should be integrated with the organization overall strategic plan. ऑर्गेनाइजेशन ने सोचा कि हमने डाइवर्सिफिकेशन करनी है, ऑर्गेनाइजेशन ने सोचा कि हमने इंटरनेशनल मार्केट में जाना है, ऑर्गेनाइजेशन ने सोचा कि हमने ये प्लांट यहां से बंद करके कहीं और ले जाना है, तो आपकी प्लानिंग भी इस तरह की होनी चाहिए कि उसके साथ मैच करें, इंटीग्रेट करें. ये ना हो ऐसे कि आप तो यहां प्लान कर रहे हैं यहां के लिए और ऑर्गेनाइजेशन की जो स्ट्रेटेजिक प्लान है वो ये है कि यस नेक्स्ट ईयर वी माइट बी शिफ्टिंग टू सम अदर प्लेस, और आप प्लान कर रहे हैं कि ऐसा ह्यूमन रिसोर्स के बारे में जो कि लोकल मार्केट के लिए यूजफुल हो. एक और एग्जांपल भी इस तरह की दी जा सकती है कि ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रेटेजिक प्लान माइट बी टू कंप्लीटली क्लोज ए सर्टन टाइप ऑफ एक्टिविटीज एंड स्टार्ट ए न्यू वेंचर, एंड व्हाट यू आर डूइंग एज ए ह्यूमन रिसोर्स प्लानर, दैट यू आर प्लानिंग और यू आर लुकिंग with the existence that activity, and you're again planning for the future for the same thing which might be they will be closing during next season, next year. So phir aapki wo aapas mein match na rahi to uska fayda bhi koi na hua, rather you are wasting your resources and time, money and opportunity cost there. Uske liye zaruri hai ki aapki integration aapas mein rahe. और इंटीग्रेशन किसके साथ? ह्यूमन रिसोर्स आपका प्लान जो है, बिजनेस की जो ऑर्गेनाइजेशन का जो स्ट्रेटेजिक बिजनेस प्लान है उसके साथ आपकी इंटीग्रेशन रहे. इसीलिए शुरू में जैसे कहा गया कि उसके के लिए फिर आपकी आपस में कम्युनिकेशन, आपकी ह्यूमन रिसोर्स का जो स्टाफ है और जो पीपल हु मैटर हु मेक द डिसीजन लाइक लाइन मैनेजर, उनकी कम्युनिकेशन अच्छी होनी चाहिए आपस में, एंड द टॉप कमिटमेंट शुड बी देयर, एंड दिस इज हाउ will make it an effective plan which will give some better results. Let's see, can we link this planning with the competitive advantage? Yes, of course we'll do that. How can we do that? If we have properly linked, if we have a proper plan of human resource, what is going to happen? No abrupt kind of laying off or something like that. अचानक लोगों को पता लगे उनके आपने इतने लोगों को निकाल दिया, दैट इज ऑल्सो गिविंग ए बैड इंडिकेशन और बैड रिप्यूट लाती है मार्केट के अंदर. लेकिन अगर आपने प्लानिंग प्रॉपरली की है तो चांसेस है कि आप इस तरह के अप्रप्ट डिसीजन नहीं करेंगे, और जब ऐसे नहीं डिसीजन होंगे तो आपकी नेचुरली आपकी टर्न ओवर और बाकी चीजें उसी तरह कम हो जाएंगी और आपकी कॉस्ट कंट्रोल हो जाएगी और अच्छे लोग उसी वजह से आपके साथ रहेंगे, उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग टाइम पे they will be useful, right people for the right job at the right time, and that will give you a competitive advantage, and you will be doing better than your competitor are doing. So that is going to be edge. To phir effective HR planning se aap yes wo competitive advantage bhi achieve kar sakte hain jo har organization ki ऑब्जेक्टिव भी होता है और डिजायर भी होती है, स्पेशली इन टूडेज एरा. शुड वी स्टॉप इट हियर?
still have time. Let's see first. I'll give you one exercise today. But first, let's summarize what we have covered today in this lecture. And this lecture was mainly focused on human resource planning. और हमने उसमें डिफाइन शुरू किया इससे कि प्लानिंग होती क्या है। द ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग इज अ सिस्टमैटिक, दो तीन डेफिनेशन आपके साथ शेयर की थी, बट द सिंपलेस्ट वाज ए सिस्टमैटिक रिव्यू ऑफ ह्यूमन रिसोर्स रिक्वायरमेंट्स। टुडे और टुमारो, और फिर उसकी जो थी वो गैप एनालिसिस भी हमने कहा था करना। या सादा लफ्जों में ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग इज व्हाट द रिक्वायर्ड नंबर ऑफ एम्प्लॉइज विद द रिक्वायर्ड स्किल एंड अवेलेबल व्हेन नीडेड। सो दैट वाज द मेन फोकस ऑफ टुडेज लेक्चर, राइट। उसमें फिर हमने क्या देखा कि डिमांड सप्लाई की जो गैप था वो मेन ऑब्जेक्टिव होता है आपका। नेक्स्ट लेक्चर के बारे में बात करने से पहले अगेन थोड़ा सा मैं इसको समराइज कर दूं कुछ चीजों को, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक। इसी बेस पे आप लोग आगे चलेंगे। इफ प्लानिंग इज रॉन्ग एंड डेफिनेटली दे यू विल रीच एट रॉन्ग डेस्टिनेशन। अगर आपका प्लानिंग गलत बना हुआ है तो वो कुछ चीज और बन जाएगी। उसके बाद हमने कुछ, क्योंकि हमने ये देखा कि प्लानिंग के लिए फोरकास्टिंग करना बहुत जरूरी है, फोरकास्टिंग की कुछ टेक्निक्स भी हमने सीखी, जिसमें स्टैटिस्टिकल अप्रोच एंड यस गट फीलिंग्स, जजमेंट जो मैनेजमेंट की होती है, और स्टैटिस्टिकल में फिर हमने ट्रेंड एनालिसिस, रेशियो एनालिसिस एंड रेगुलेशन एनालिसिस देखा। तो ये सारी चीजें दे हेल्प अस टू प्लान एंड प्लान गुड फॉर द फ्यूचर। लेकिन इस सारी प्लानिंग का एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो हमने देखा वो ये था कि योर प्लान, स्पेशली ह्यूमन रिलेटेड प्लान, शुड बी इंटीग्रेटेड with the organization overall strategy. That was also a key point. So let's stop it here for today and let's see what is next. जैसे मैंने आपसे कहा कि आज कुछ दो तीन ऐसी टर्म्स हमने देखी, गोल, स्ट्रेटेजिक, बिजनेस प्लान। इन चीजों को मैं डिस्कस करने की कोशिश करूंगा नेक्स्ट लेक्चर के दौरान स्ट्रेटेजिक प्लानिंग के टॉपिक के अंदर। And then we'll move toward human resource information system. What is human resource information system? और फिर थोड़ा सा और पीछे जाके, क्योंकि this human resource information system is derived from management information system. तो इन तीनों चीजों को relate करके, क्योंकि they are also this human resource information system and especially the overall management information system is also helping you to properly plan your human resource related activities. तो ये चंद टॉपिक हैं जो आगे हम इंशाल्लाह लेक्चर नंबर 13 में डिस्कस करेंगे। लेकिन उसके लिए आपका पहले से पढ़ना ज्यादा जरूरी हो जाएगा। आप भी अकॉर्डिंगली प्लान कर लिया करें कि आप पहले पढ़ के आए तो फिर हम आगे चलें। लेकिन जैसे मैंने आपसे कहा कि उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी असाइनमेंट दूंगा, और आज ही के इस सब्जेक्ट के हवाले से। Why don't you write a plan of your life? You start with a big one, 10-year plan. क्योंकि अभी तो आपने चंद साल पढ़ना है, बैचलर करेंगे, मास्टर करेंगे इंशाल्लाह। Do this way. Write your next 10-year plan. Do this way के आप उसको year wise कर लो,
ताकि वो ज्यादा डिटेल में भी ना जाना पड़े। आज के साल में आपने क्या क्या करना है, तो कैसे करना है, व्हाट यू वांट, वे यू वांट टू सी योरसेल्फ इन नेक्स्ट, आफ्टर नेक्स्ट टू ईयर, फिर नेक्स्ट थ्री ईयर, फोर ईयर, फाइव ईयर, सो ऑन। और उसी सीक्वेंस में उसको ईयर वाइज मेन एक्टिविटीज, मेन ऑब्जेक्टिव लिखने। And store it on your PC. इस सब को स्टोर करके तो अगर मुनासिब समझे तो डू मेल मी टू, सेंड मी ए मेल ऑफ कॉपी ऑफ दैट। तो फिर ऐसे कीजिए कि हर कुछ अरसे के बाद गो एंड विजिट योर ऑन प्लान। जब कभी जहन में आए, चंद महीनों के बाद, चंद हफ्तों के बाद, इवन चंद सालों के बाद भी, उसको देखिए जरूर। And you will enjoy and you will like it, I can bet it. उसको देखिए और देखिए कि क्या आपने आज से दो साल पहले जो प्लान किया था, इस वक्त कहां खड़े हैं आफ्टर टू ईयर्स। एंड ट्राई टू एनालाइज के वेदर यू आर ऑन द सेम पाथ, यू आर बिहाइंड व्हाट वर योर ऑब्जेक्टिव, आर यू अहेड ऑफ दैट। और देखेंगे कि आप इसको एंजॉय भी करेंगे और इससे लेसन भी लर्न करेंगे। ये चीज आपको एक, आपके अंदर एक ड्राइव पैदा करेगी। लेट्स सी, आपने प्लान किया कि आज से चार साल बाद आप अपने कैरियर के अंदर, अपनी एजुकेशन के अंदर ये चीज अचीव करेंगे, इस अच्छे ग्रेड के साथ अचीव करेंगे। तो गॉड फॉरबिड अगर वहां पे नहीं पहुंच रहे, तो जस्ट यू कैन हैव ए चांस टू एनालाइज कि वेयर समथिंग वेंट रॉन्ग, सो दैट अगर अभी चंद साल या चंद महीने आपके कुछ किसी वजह से जाया हो गए, तो आगे तो ना जाया हो। तो एक बड़ी अच्छी एक्सरसाइज होगी, खुद भी कीजिए, अपने दोस्तों से भी करवाइए और फिर इसको फॉलो कीजिए। और फिर आप देखेंगे कि वो लोग जिंदगी में जो प्लान बनाते हैं, जो अच्छी प्लानिंग करते हैं, ऑफकोर्स नेक लोगों, नेक कामों के लिए, अच्छे कामों के लिए, वो जिंदगी में कामयाब भी होते हैं और आगे चल के कहीं ना कहीं जरूर पहुंचते हैं। और हैपहैज़र्ड जो लोग अपने आप को बहती हुई लहरों पे फेंक देते हैं, उनके पहुंचना कहीं खास मकाम पे डिफिकल्ट होता है, वो वहीं पे पहुंचेंगे जहां पे वो लहरें उसको फेंक देंगे। आज थोड़ा सा सब्जेक्ट से हट के भी थोड़ा सा मैंने सोचा कि आपसे, क्योंकि वी वर टॉकिंग अबाउट प्लानिंग, वी शुड डिस्कस दीज थिंग। तो फिर कैसी लगी आपको ये असाइनमेंट? मस्ट डू इट एंड यू विल enjoy it. I'll stop it here. Do work hard. Jitni zyada mehnat karenge, utna hi fayda aapka hoga. With these thoughts, thank you very much. Assalamu alaikum.